ये सैमसंग का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। मैम बता रहे हैं कि इसमें स्पिन में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। गाइस चैनल पर नए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। हमने मैम से मशीन का फोटो मंगा लिया था, अब हमने इसके शॉकअप लेकर आए हैं इसे पार्ट कोड के हिसाब से। ये देख सकते हो आप, सैमसंग के ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट है ये। मात्र 2 साल हुए इस मशीन को लेके। अब इसका हम शॉकअप दिखाएंगे आपको। ये देखिए इसके ओल्ड शॉकअप है, इसके जो स्प्रिंग रहते हैं ख़राब हो जाते हैं। ये एक बार इन्होंने बताया कि ब्लैंकेट डालते थे इस कारण से, हैवी वाला। अभी हमने इसके शॉकअप रिप्लेस कर दिया है, ये वाले ओल्ड है और इस पर नया लगा दे हैं। और स्पिन हम करके दिखाएंगे आपको, देख सकते हो गाइज। ये भी हमने स्पिन पे लगाया है, 1 नंबर फुल टेस्ट मोड लगा के चेक कर लिया। मशीन में प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है, इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। मैं डेली फ्रिज वॉशिंग मशीन फ्रिज रिपेयर वर्क की वीडियो बनाता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।